भाई आप कार जब भी स्टार्ट करते हो ना, थोड़ी देर के बाद में एक चिक चिक सी आवाज़ आती है। इंजन रेस करने के बाद में वो आवाज़ आपका गायब हो जाता है। ठीक है, तो ये इससे क्यों होता है ये बताता हूँ। ये अल्टरनेटर का जो बेल्ट है ये लूज़ हो जाने के चलते ऐसा होता है। यहाँ दो 12 mm का बोल्ट लगा हुआ है। आप इसे लूज करके नीचे में एक एडजस्टर लगा हुआ रहता है। जैसे जैसे आप उसे खोलोगे बेल्ट वैसा ही टाइट होता चला जाएगा। इसका थोड़ा उल्टा रहता है, आप इसे लूज करोगे तो बेल्ट टाइट होगा और टाइट करोगे तो बेल्ट लूज होगा। तो मैंने आपको क्या कहा कि आपको लूज करना है। लूज करने से आपका जो बेल्ट है वो टाइट हो जाएगा और आप जैसे ही आप इंजन स्टार्ट करोगे जो चिक चिक सी आवाज़ है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। आप एक बार ट्राई करके देखो।